अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग। सैली शॉर्ट रील्स के साथ सबको मेरा सलाम। लखा ने भाई अंडे दिए थे काफ़ी टाइम बाद इंतज़ार करने के बाद। सुबह सुबह मैंने कहा मैं चेक कर लूँ कि भाई इनके अंडों में से बच्चे निकले या नहीं, क्योंकि लास्ट टाइम तो इसके दोनों अंडे ख़राब हुए थे और इस दफ़ा भी एक अंडा ख़राब था। चलें देखते हैं कि भाई इसका बच्चा निकला है या नहीं, क्योंकि मेरा कैमरा अंदर नहीं जा रहा मोबाइल। ओह, वो रहा छोटा सा बेबी, छोटा छोटा छोटा। ठीक है, काफ़ी टाइम बाद इन्होंने अंडे दिए थे। पहले जो दिए थे वो दो अंडे ख़राब हो गए थे और अभी एक एक भी ख़राब हो गया था, फिर दूसरा एक ही सही है। ठीक है, मैंने कहा आपको अपडेट देता हूँ। ठीक है, जो चैनल पर न्यू आते हैं प्लीज़ लाइक किया करें, सब्सक्राइब करें और चैनल को आगे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।